चचोर में आंधी तूफान के साथ हुई बारिश। जी हां, मध्य प्रदेश के नीमच जिले में कहीं बारिश हो रही है। दोपहर बाद मौसम ने ली करवट। रामपुरा तहसील के अंतर्गत आने वाले चचोर में 29 अप्रैल 2025 को शाम 5 बजे के आसपास बारिश का दौर जारी। दोपहर के बाद ही आसमान में काले बादल छाने लगे और धीरे धीरे आंधी तूफान के साथ बारिश का दौर शुरू हुआ, जो लगभग जारी है। मौसम ने ली करवट। आज भीषण गर्मी के बाद तेज हवा और आंधी के साथ बारिश की हल्की रिमझिम बूंदाबांदी चचोर में हुई। अप्रैल की पहली बारिश। देखिए खबर दशरथ माली की इस विशेष रिपोर्ट में। लग रहा हेलो।